जैसा कि हम सभी जानते हैं कि माता के उपर बहुत सारी कविताये लिखी गई हैं और मा के ममता का वर्णन करते समय हमेशा पिता के करतब्यों का पिता के उपकारों को हमेशा दबा दिया जाता है तो आज मैं आपके समझ एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसमें मैंने माता के प्रेम को सहर स्विकारते हुए एक पिता के प्रेम का बर्चत दर्शाने की कोशिस की है मैं आसा करती हूँ यह आप सभी को पसंद आएगे मा के गर्व से जनम मिला पिता ने खुंसे सीचा मुझको मा के गर्भ से जनम मिला पिता ने खुन से सीचा। माता है जननी बेसक माना, पर पिता को ही मैं जनम आधार लिकती हूँ कि उनी से मिली यह काया हमको, उन्होंने ही तो पाला है, वही है मेरे ब्रह्मभा विश्णू वही है मेरे ब्रंभा विश्णूद, तो उन्ही को स्रिजन करता आपना, मैं उन्ही को पालनहार लिखती हूँ, मा की मुंता देखिए सभी ने, आज मैं पिता का प्यार लिखती हूँ उंगली पकड के चलना सिखलाया, कांधे से दुनिया दिखलाया, खून पसीना एक किये महनत किया जी जान लगा कर, खून पसीना एक किये महनत किया जी जान लगा कर, पढ़ा लिखा कर, अपने बलपर काबिल इंसा हमें बनाया, मानो मेरी बाप, फीकी पढ़ जाएंगी उनके समक्ष मा की भी बलिदाने, पिता का हम पर किये अगर मैं अंगिनत उपकार लिखती हूँ, मा की ममता देखिए आज मैं पिता का प्यार लिखती हूँ, मा की गोद में छुपते थे हम जो बचपन में डर जाते थे, बड़े हुए तो पिता के पीछे नीडर होकर डर जाते हैं, खेले अगर ममता के आंगन में हम, तो हर दुख से सुरचित रखने वाले पिता को, मैं घर की चार दिवार लिखती हूँ, सुकून पिता के साये में भी है, एक बार गले से लग कर देखो, पर पढ़े अब तक कहानिया हमने बस माता के आचल की, तो सायद मासा ठंड़क महसूस ना होगा, पर अन्भिग हो तुम जिन हाथों से, उनके तले बसे बरगद की सीतल च्छाओं में निखती हूँ, मा की मुंता देखी ये सभी ने, आज मैं इस पिता का प्यार निखती हूँ, जो पदरज की बात करूं तो भे देहां भी सभी ने किया, मा के कदमों में डाली दुनिया, और छाले आये जिनके हिस्से उन्ही को दर किनार किया,